दोस्तों, पेट में गुड़गुड़ की आवाज़ आना कहीं ये कोई बड़ी बीमारी का संकेत तो नहीं? आखिर में पेट में गुड़गुड़ की आवाज़ क्यों आती है? क्या इसके कारण हैं? हम इस पर पूरी बात करेंगे। ये जानना हर किसी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसे समझने के लिए इस वीडियो के साथ बने रहें। मैं हूं डॉक्टर वर्मा, आपका हेल्थ सलाहकार। पहली बार चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करें, ताकि हमारी सारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप हमारी सभी वीडियोस को देखकर अपने लिए घर पर ही खुद अपने से इलाज कर पाएं। तो आइए दोस्तों, हम बात करते हैं कि आखिर में पेट के अंदर ये गुड़गुड़ की आवाज़ क्यों आती है। तो मनुष्य के शरीर में 3 प्रकार के दोष पाए जाते हैं, जिसके बारे में हम लोगों ने कई वीडियो के अंदर जिक्र भी किया हुआ है, जैसे वात, पित्त और कफ। इनमें से जब वात और कफ बिगड़ता है तो इस टाइप की प्रॉब्लम आती है। और ये कब बिगड़ता है? अगर आपने बहुत ही ज़्यादा मीठा खा लिया और उसके बाद बहुत ही ज़्यादा तीखा खा लिया, यानी कि दोनों का ही कॉम्बिनेशन अगर आपने एक साथ कर लिया, तो उस कंडीशन में आपका वात और कफ दोनों बिगड़ता है। और ये एक्चुअली होता कब है कि जब भी आप शादी या फिर पार्टियों में जाते हैं तो उस कंडीशन में सबसे पहले लगभग हर जगह का ये रस्म है कि सबसे पहले मीठा खाया जाता है। मीठे के जस्ट बाद जो है आपको तीखा खाने के लिए आमंत्रित किया जाता है। या फिर सभी लोगों की ये टेंडेंसी होती है कि जब भी कहीं पर जाते हैं और वहाँ पर सिस्टम लगा हुआ है तो सबसे पहले मीठा खाते हैं। तो सबसे पहले आपने मीठा खा करके अति कर दिया, उसके बाद जो है आप चाट के स्टॉल पे चले जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा तीखा चाट खाते हैं या फिर चाउमीन खाते हैं। तो ये दोनों ही कॉम्बिनेशन आपका हो गया। और लोगों को अक्सर कहते हुए भी आप सुने होंगे कि हम लगातार जो है शादियों में जा रहे हैं, शादियों का खाना खा रहे हैं, इसलिए हमारा डाइजेशन सिस्टम, हमारा पाचन सिस्टम पूरा का पूरा ख़राब हो गया है। लेकिन वो जो है आपके शादियों में जा कर के खाने की वजह से नहीं हुआ है, आपके खाने के रूटीन की वजह से आपका जो डाइजेशन खराब हुआ है वो हुआ है। तो ये जो रूटीन है आपके वात और कफ को बिगाड़ दिया है, जिसकी वजह से ही आपके पेट में गैस बन रहा है और आपके पेट से गुड़गुड़ की आवाज़ आ रही है। और ये प्रॉब्लम सिर्फ आपके गलत रूटीन की वजह से हुआ है। अगर आपको खाना ही है, अगर मीठा खाना है तो आप मीठा खा लिए, उसके बाद नॉर्मल खाना खा करके आ जाइए, आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। या फिर अगर आपको तीखा ही खाना है तो मीठे को अवॉइड कर दीजिए, आप तीखा खा लीजिए और उसके बाद नॉर्मल खाना खा करके आ जाइए। आपका वात और कफ नहीं बिगड़ेगा और इस टाइप की प्रॉब्लम नहीं होगी। यानी कहने का मतलब, पहले तो आपने मीठे की अति कर दिया, उसके बाद जो है तीखे खाने का अति कर दिया, और ये दोनों ही मिलकर के आपके वात और कफ को बिगाड़ दिया, जिससे पेट से आवाज़ें आना शुरू हो जाएंगी और ये खाया हुआ खाना आपका नहीं पचेगा। अगर ऐसा लगातार होता रहा तो पेट में गुड़गुड़ के साथ में जो है लूज मोशन स्टार्ट हो जाएगा और कई बार आवाज़ों के साथ में पेट में दर्द भी होता है, मरोड़ भी होता है। ऐसा हमेशा अगर हो रहा है तो आगे चल करके आपको चक्कर जैसे आने की समस्याएं भी होने लग जाएंगी, जी मिचलाने जैसी समस्याएं भी होने लग जाएंगी, साथ में कमर दर्द, जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द, इस टाइप की बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो है स्टार्ट हो जाती हैं। इसके अलावा ये प्रॉब्लम उन लोगों को भी ज़्यादा दिखाई देती है जो लोग शरीर से बहुत ही ज़्यादा दुबले पतले हैं, क्योंकि उनके शरीर के अंदर जितने भी आर्गन हैं उनकी दीवारें इतनी पतली हो जाती हैं जो साउंड प्रूफिंग का काम करना बंद कर देती हैं। और जब गैस क्रॉस होता है तो उसमें से बहुत ही तेज़ आवाज़ आती है और वो आवाज़ जो है आसपास में बैठे हुए लोगों को भी सुनाई देती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा बुरी लगती हैं। तो उससे बचने के लिए आपके पाचन शक्ति को बढ़ा करके आपको तंदुरुस्त होना पड़ेगा, आपको हिष्ट पुष्ट होना पड़ेगा। इन सारी बातों को आपको ध्यान रखना होगा। इसके अलावा जो लोग पानी ऊपर से पीते हैं उनके अंदर भी ये प्रॉब्लम देखी जाती है, क्योंकि पानी के साथ साथ जो एयर है वो आपके पेट के अंदर चला जाता है और वो कहीं ना कहीं से रिलीज़ होने की कोशिश करता है, और जब वो रिलीज़ होता है तो आपके पेट से आवाज़ आती है। तो इस टाइप की समस्याएं होती हैं। ये सारे कारण होते हैं जिस पर हमने अभी बात किया। इन सब कारणों को आपको पहले दूर करना होगा, उसके बाद ही जा कर के जो है आपको ये प्रॉब्लम दूर होगी। सावधानियों की बात करें कि आपको किन किन
किन बातों का ध्यान रखना होगा, तो सबसे पहले सावधानी, पानी कभी भी ऊपर से नहीं पीना चाहिए। आप गिलास से सिप सिप करके पानी पिए ताकि एयर जो है पानी के साथ आपके पेट में ना जाए। उसके बाद जो है पानी ज़्यादा पिए ताकि खाना आपका सही से पचे। उसके बाद खाने को धीरे धीरे चबा करके खाएं ताकि जो भी भोजन आप कर रहे हैं, जो भी खाना खा रहे हैं, वो सलाइवा में अच्छे तरीके से मिक्स होकर के आपके पेट में जाए ताकि आपका पेट, आपकी आंतें उसको सही तरीके से पचा पाएं। उसके अलावा ज़्यादा मीठा, ज़्यादा तीखा आप ना खाएं, परहेज़ करें। अगर ज़्यादा मीठा खा लिए हैं तो तीखा ना खाएं, ज़्यादा तीखा खा लिए हैं तो मीठा ना खाएं। उसके अलावा ज़्यादा समय तक भूखे ना रहें। 4 से 5 घंटे में कुछ ना कुछ ज़रूर खाएं। खाने के बीच में ज़्यादा टाइमिंग हो जाने की वजह से भी पेट में गैस बनती है और आवाज़ें आती हैं। ये अक्सर आपने अनुभव भी किया होगा। उसके अलावा फाइबर युक्त आहार ज़्यादा से ज़्यादा लें, यानी सलाद आपको ज़्यादा से ज़्यादा खाना चाहिए। ये जो भी पका हुआ भोजन आपको करना है, उससे पहले आप कच्चा सलाद आप खाएं। काफ़ी लोग क्या करते हैं, खाने के बीच बीच में वो लोग सलाद को खाते रहते हैं या फिर भोजन ख़त्म होने के बाद काफ़ी देर तक वो सलाद को खाते रहते हैं। ये आयुर्वेद में बहुत ही गलत बताया गया है। अगर आपको सलाद खाना ही है तो आप भोजन से पहले, यानी कि पका हुआ जो भोजन खा रहे हैं उससे पहले आप सलाद खाइए। उसके बाद अगर फल फ्रूट्स खाना है तो फल फ्रूट्स खाइए। उसके बाद जो है आप पका हुआ भोजन को कीजिए। ये आपके भोजन को पचाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा और धीरे धीरे आपका जो डाइजेशन सिस्टम है वो सुधरेगा और आपके पेट में जो गैस बनने की प्रॉब्लम है, जो गुड़गुड़ की आवाज़ आने की जो प्रॉब्लम है, ये हमेशा के लिए दूर होगा। अब हम बात करते हैं उपाय के बारे में कि हमें उपाय क्या करना चाहिए। उपाय के लिए सबसे पहले जो है आपको पाचक रस बढ़ाना चाहिए ताकि आप जो भी भोजन कर रहे हैं उसका तुरंत जो है जल्द से जल्द सही तरीके से पाचन हो सके। क्योंकि अगर पाचन की प्रक्रिया बढ़ती है, जल्द पाचन नहीं होता है, तो वो जो है देर होने की वजह से सड़न होने लगती है और वो गैस के रूप में बदलने लगता है, गैस बनने लगता है और गुड़गुड़ की आवाज़ आने लग जाती है। तो पाचक रस को बढ़ाने के लिए दही के साथ जीरा आपको खाना है। अगर नमक के साथ दही पसंद है तो सेंधा नमक इसके अंदर डाल करके आप खाएं। साधारण नमक कभी भी नहीं डालना है, नहीं तो दही भी नहीं पचेगा और जो भी भोजन आपने किया है वो भोजन भी आपका नहीं पचेगा। अगर मीठा दही पसंद है तो उसके अंदर गर्मियों के सीजन में धागे वाली मिश्री ही डालें, गलती से चीनी ना डालें, नहीं तो फिर वही होगा, ना तो आपका दही पचेगा ना तो आपका भोजन पचेगा। गर्मियों में धागे वाली मिश्री डाल करके आप ये जो है दही खा सकते हैं। या फिर सर्दियां हैं तो इसके अंदर गुड़ डाल करके या फिर खांड डाल करके जो है आप इस दही का सेवन कर सकते हैं। और ये जो दही है दिन के खाने के बाद ही आपको खाना है, ऐसा नहीं कि रात के खाने के बाद इसको खाएं। रात में कभी भी आपको भोजन के बाद दूध पीना है, दही हमेशा दिन के खाने के बाद ही आपको खाना है। उसके बाद जो है कई वीडियो में हमने भोजन के पाचन के लिए धनिये का जिक्र किया हुआ है, ये आप लोगों ने ध्यान दिया होगा। धनिया प्लस अदरक, इसके लिए आपको क्या करना है, यानी कि आपको जो है भोजन पचाने के लिए आपका पेट, आपकी आंतें तैयार हो, इसके लिए आपको धनिया और अदरक का काढ़ा पीना है। इसके लिए आपको जो है 1 कप पानी के अंदर आधे चम्मच के आसपास धनिया लेकर के और उसके अंदर थोड़ा सा अदरक डाल करके आप इसको अच्छे से उबालें और उबाल आने के बाद इसको नॉर्मल करने के बाद सिप सिप करके पिए और उसके बाद जो है आप भोजन करें। आपका जो भी भोजन है ये बहुत अच्छे से पचेगा और किसी भी प्रकार की आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर ये झंझट लगता है कि अब ये जो है हम कौन बनाने जाए, ये काढ़ा कौन बनाने जाए, तो डेली आपको खाना बनता ही है। खाने में दाल अगर बन रही है तो दाल के अंदर आप इसका तड़का लगा सकते हैं। लास्ट में जो है आप थोड़े से तेल के अंदर जो है आप धनिया, यानी कि जो सूखा धनिया होता है, आप वो धनिया डालें आधा चम्मच और उसमें थोड़ा सा अदरक डाल करके और थोड़ा सा लाल होने के बाद जो है आप लास्ट में उसके अंदर जो है दाल को डाल दें। ये तड़का आपका उतना ही काम करेगा लेकिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा काढ़ा काम करता है। इसके अलावा जिनको ज़्यादा प्रॉब्लम खाने के तुरंत बाद हो रही है वो लोग
छाछ में थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल करके और थोड़ा सा सौंठ डाल करके मिला करके इसको भोजन के बीच बीच में, यानी कि जो भोजन आप कर रहे हैं पहले ही आप इसको बना लें, यानी कि छाछ में थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल करके थोड़ा सा चुटकी भर सौंठ पाउडर मिला लें और उसको मिक्स करके सही तरीके से जब भोजन कर रहे हैं, बीच बीच में गला बैठ रहा है, गला फंस रहा है, तो एक एक घूंट आप ले सकते हैं। ये जो प्रक्रिया है बहुत ही बेहतरीन प्रक्रिया है। इसको अगर आप करते हैं तो आप जो भी भोजन कर रहे हैं उसका पाचन बहुत अच्छे से होता है और बिल्कुल भी गैस नहीं बनती है। जो लोग गैस से बहुत ज़्यादा परेशान हैं वो लोग इस प्रक्रिया को जरूर करें। इससे बेहतरीन कोई भी औषधि काम नहीं करती है। इसके अलावा जो लोग कमज़ोर हैं, बहुत ज़्यादा शरीर से कमज़ोर हैं और कमज़ोरी की वजह से अगर आवाज़ आ रही है, यानी कि उनके पेट के अंदर जितने भी आर्गन्स हैं उनकी दीवारें कमज़ोर हो गई हैं, जिसके वजह से गैस रिलीज़ होता है तो ये आवाज़ आ रही हैं, तो उसके लिए आपको हिस्ट पुष्ट करने के लिए, यानी आपको बलवान बनाने के लिए, पेट के सभी ऑर्गन को मजबूत करने के लिए, उनकी दीवारों को मजबूत करने के लिए कुछ औषधि आयुर्वेद में बताई गई हैं जो आपको सेवन करना चाहिए। उसके लिए जो है आपको शीरबाला 101 नाम से कैप्सूल आता है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको बाय कर सकेंगे। शीरबाला लेकर के आइए। एक कैप्सूल सुबह और एक कैप्सूल शाम को भोजन के बाद लेना है और इसके साथ में ही जो है 2 सिरप आपको मंगाना है। एक है फलासव, ये आसव होता है, और दूसरा जो है बलारिस्ट, ये अरिष्ट होता है। दोनों ही सिरप हैं। दोनों में से 4-4 चम्मच एक गिलास में ले लें और जितना ये औषधि है, जितना ये सिरप है, उतना ही पानी उसके अंदर नॉर्मल पानी मिला लें और ये पी जाएं। ये भी आपको भोजन के बाद ही तुरंत बाद करना है, ये भोजन के कुछ टाइम बाद नहीं करना है। यानी कि एक कैप्सूल और ये दोनों ही सिरप भोजन के तुरंत बाद लीजिए। ये आपके सेहत को सुधारने का काम करेगा, पेट के अंदर जितने भी आर्गन्स है उसको बलवान बनाने का काम करेगा, ओवरऑल पूरे आपके डाइजेशन सिस्टम को सुधारने का काम करेगा, जिससे आप जो भी खाएंगे पिएंगे आपके शरीर को लगेगा और धीरे धीरे आप मजबूत बनेंगे, आपके आर्गन्स सही होंगे और जो पेट से ये गुड़गुड़ की जो आवाज़ आ रही है ये आवाज़ आना बंद हो जाएगी और आपको खाना बिल्कुल अच्छे से पचने लगेगा। तो दोस्तों ये था इन्फॉर्मेशन। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छा लगा होगा, आपको समझ में आया होगा। मैं हूं डॉक्टर वर्मा, आपका हेल्थ सलाहकार। अगर ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। इस टाइप की बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मैं मिलता हूं अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।